मेरे को लग रहा है ज़्यादा कोई नहीं आए होंगे और मैं अकेले जा रहा हूँ। अरे भाई, इन लोगों को मैं बाय करूँ या बाइक संभालूँ? रुक जा। हो गया, चलो बहुत हो गया, बहुत हो गया। अरे भीड़ हो गया यहाँ पे। भाई आपका जानते हैं, दिन रात ब्लॉग देखते खाली दिन रात। अरे ये वाला जगह पता है आपको? भाई देखो, टॉक्सिक स्क्वाड। $900। चलो भाई, फ्यूल अप हो चुका है। लेट्स गो बॉयज। सो हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे। तो गाइस, आज है संडे एंड आज हम फिर से राइड जा रहे हैं और बहुत दिन से आज सोचा पतरातू वैली नहीं गए हैं, तो आज जा रहे हैं हम लोग पतरातू वैली, द इनऑफिशियल रेस ट्रैक ऑफ रांची। आज मैं बहुत ज़्यादा ही लेट हूँ भाई, और मेरे साथ में भी कोई नहीं है क्योंकि सुनील का गाड़ी है, उसका जो रियर सस्पेंशन है वो ख़राब है, इसी वजह से वो नहीं आया और मैं अकेले निकल रहा हूँ इधर से। आगे मिल जाएंगे कोई ना कोई तो, और नहीं मिलेंगे तो फिर कोई दिक्कत नहीं, हम अकेले राइड करके आ जाएंगे। भाई सुबह सुबह इतना ठंडा है ना भाई, अलार्म लगाने के बाद भी मैं नहीं उठता, और उठता हूँ तब फिर उठने का मन नहीं करता। मतलब समझ रहे हो? The valley starts from here. ओ भाई देखो, आजकल ज़्यादातर ये वाला दिखेगा कि डीजे। मेरे को लग रहा है ज़्यादा कोई नहीं आए होंगे और मैं अकेले जा रहा हूँ। वाह, सोलो राइड। आहा, ब्यूटीफुल मॉर्निंग। अरे भाई, इन लोगों को मैं बाय करूँ या बाइक संभालूँ? ये लोग बाय कर देते हैं यार, रिस्पॉन्स देने नहीं बनता है। बच्चे तो नीचे तक कहाँ जा रहे बताओ? ओ भाई, अपाची वाले भैया तो फुल पावर में लग रहे हैं। पर व्हीली लगना तो बहुत जरूरी है।
आते हैं। भाई पब्लिक तो वहां पर थी। अकेले यार, सोलो हूँ मैं तो यार आज। अरे कैसा भाई? बढ़िया। बहुत देख के तुम्हारा वीडियो हो रिसेंट डाला था 18 के पहुंचा के, आप क्रॉस कर गया होगा ना इंस्टा में। गुड मॉर्निंग भैया, नया वाला हर संडे आ रहे, मिल तो नहीं पा रहे। अरे मिल लिया ना आज। कैप्टन भैया लोग नहीं आए? हम लोग साथ ही में। मॉर्निंग मॉर्निंग। अरे कहाँ गए हैं यार लोग? अकेला है तुम? अरे हाँ, आप ही को ढूंढ रहे। ड्यूकी बॉय नहीं है, उसका गाड़ी खराब हो गया। हमको लगा कि पूरा खाली होगा, उधर से देखते आ रहे ना। अरे सब हम बहुत लोग आए भाई आज। विली, अरे रोडे नहीं यहाँ पर। काफी अच्छा लगा इनसे मिलकर के। इनका जो बाइक देखो यार, रेड वैसा कुछ नाम रखे हैं इसका? स्टेसी। हाँ? स्टेसी वो लोग बता दे रहे, देखो अंग्रेजों वाला नाम रखे हैं आप। अंग्रेजों वाला। हाय, ये सोचे नहीं था आपसे मिलेगा। अरे आज आ ही गया ना भाई, बहुत भीड़ है आज। लो रुक जा रुक जा। हो गया रास्ता दो यार जाने के लिए। व्हीली है, छोटा हो गया रोड। रैप कर सकता रैप करना है तुम्हें? रैप करना है? रैप करेगा। ये लोग भी चलिए। Cute boy, cute boy wants to rap my bike. Good boy reaction. चलो चलो, बहुत हो गया बहुत हो गया। अरे भीड़ हो गया यहाँ पर। कैप्टन कैप्टन भैया को चलो। चलो भैया, तो हम थोड़ा सा आगे जा रहे हैं डैम के साइड। डैम थोड़ा ऑफ रोड होके जाना पड़ता है भाई, और जस्ट इसके पास में ही, बट हम ऐसे सीधे सीधे चढ़ नहीं सकते, तो घूम के जाना पड़ेगा हमें। और ये लो हम पहुंच गए हैं पताटू डैम। जानते भैया, आपका जानते दिन रात ब्लॉग देखते, खाली दिन रात। अरे चलो जाते हैं हम आगे। ट्रेन नहीं आ रहा है, वो ड्यूटी बॉय आज नहीं आया, इसका गाड़ी खराब है। आप लोग आगे जा रहे हैं? हाँ ठीक है, आते आगे। ठीक। भाई लोग मिलते रहते यार, बहुत सारे हमारे
यहाँ पे भाई 900 बहुत हो जा रहा है। एक्सिल एग्जॉस्ट। सुनील का सॉकर खराब पीछे वाला, टपक रहा पूरा ऐसे ऐसे बनवाया नहीं है। पोलो ले गया है पूजा करवाने, भर ये लग रहा है हमको रांची। अब सब कोई 900 ही लेगा भाई अभी जब प्रॉपर लाइनअप होगा ना तब दिखाऊंगा आप लोग को। आओ मिलाते हैं और बड़ा आदमी से, देखो इधर है वो। नहीं मिलाओ, आओ मत, छोटे आदमी से मिला दो। बड़ा आदमी है यार। छोटे आदमी है यार, कहाँ देख, इलीगल आदमी है क्या ये? इलीगल इलीगल आदमी तो है। ये तो यहीं पर हमको गोप्रो में टावर दिख रहा है, तेरा मिस कॉल भी दिख रहा है गोप्रो में। इंस्टा भी चलता है क्या? अरे कौन सा गोप्रो है? 15। चलो भाई निकल चुके हैं अब हम लोग डैम से। ग्रुप राइड इज अनदर फन। ये वाला जगह पता है आपको? जब ड्यूक 390 था यहाँ पर व्हीली लगता था भाई, और ड्यूक 390 के लिए परफेक्ट लोकेशन था एकदम। मतलब रिएक्शन देख रहे हो? अरे मॉर्निंग। आप भी एकदम जस्ट आए, आप भी वेट कर रहे थे। अरे ज्वाइन कर सकते हैं। चलो अरे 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 अर्पण क्या बात है। चलो गाइस इसी के साथ एंड कर दे इस वीडियो को यहीं पे। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, एंड मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए गुड बाय। भाई देखो टॉक्सिक स्क्वाड, भाई टॉक्सिक पायलट का डेडिकेशन देखो। टॉक्सिक देखो, अभी तुम यहाँ रहते तो कितना प्राउड फील हो रहा है कि कोई टॉक्सिक लगवाया है।